ਓਏ ਉਹ ਨੰਬਰਦਾਰ ਨਹੀਂ ਬੈਠਾ ਉਹ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਹਾਂ ਉਹ ਨੰਬਰਦਾਰ ਹੈ ਯਾਰ ਨੰਬਰਦਾਰ ਬੈਠੇ ਖੁਦ ਇੱਥੇ ਹੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਬੈਠੇ ਚੁੱਪ ਚੁੱਪ ਤੇਰਾ ਬਾਲ ਮਦਰਾਮ ਤੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਤੇ ਕੰਮ ਹੈ ਸਬਰ ਕਰ ਮੁਗਲੇ ਸਬਰ ਕਰ ਸਬਰ ਕਰ ਭਾਈਓ ਕੋ ਜਾ ਕੇ ਬਤਾਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਭਾਈ ਜਲਦੀ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਵੋ ਗਾੜੀ ਨਿਕਾਲੋ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸਲਮ ਭਾਈ ਹਮ ਜਿਤਨੀ ਜਲਦੀ ਪਹੁੰਚੇਂਗੇ ਨਾ ਉਤਨੀ ਹਮਾਰੇ ਲਈ ਅੱਛਾ ਹੋਗਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਬਹਿਣ ਭਾਈਓ ਕਿਆ ਹਾਲ ਹੈ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੈ ਖੈਰੀਅਤ ਸੇ ਹੈ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੂੰ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਪਿਆਰੇ ਬਹਿਣ ਭਾਈਓ ਕਿਆ ਹਾਲ ਹੈ ਠੀਕ ਉਮੀਦ ਕਰਤੀ ਹੂੰ ਆਪ ਸਭ ਲੋਕ ਠੀਕ ਹੋਗੇ ਜਹਾਂ ਵੀ ਰਹੇ ਖੁਸ਼ ਰਹੇ ਆਬਾਦ ਰਹੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਹਮ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਆਪ ਸਭ ਬਹਿਣ ਭਾਈਓ ਕੀ ਦੁਆ ਔਰ ਆਜ ਅਭੀ ਟਾਈਮ ਜੋ ਹੋ ਰਹਾ ਹੈ ਵੋ ਤਕਰੀਬਨ ਹਮਾਰੇ ਘਰ ਪੇ ਜੋ ਟਾਈਮ ਹੋ ਰਹਾ ਹੈ ਨਾ ਵੋ ਇਸ ਘੜੀ ਕੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਘੜੀ ਕਾ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਵੋ ਸੈੱਲ ਜਵਾਬ ਦੇ ਗਿਆ ਹੈ ਔਰ ਯੇ ਕਿਤਨੇ ਵਜੇ ਰੁਕੀ ਹੈ ਤਕਰੀਬਨ 11:56 ਪੇ ਰੁਕੀ ਹੋਈ ਹੈ 11:56 ਪੇ ਮਤਲਬ ਇਸ ਘੜੀ ਪੇ ਤੋ ਦੁਪਹਿਰ ਕੇ 12 ਵਜ ਰਹੇ ਹੈ ਰਾਤ ਕੇ 12 ਸਮਝ ਲੇ ਯਾ ਦੁਪਹਿਰ ਕੇ ਸਮਝ ਲੇ AM PM ਤੋ ਇਸਕਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤੋ ਹਮਾਰੀ ਜੋ ਘੜੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਯਾ ਮੋਬਾਈਲ ਕੀ ਘੜੀ ਹੈ ਉਸ ਪੇ ਟਾਈਮ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਤਕਰੀਬਨ 5 ਵਜੇ ਕਾ ਹੋ ਰਹਾ ਹੈ ਇਸ ਪੇ ਜੋ ਹੈ ਨਾ 4:30 ਅਭੀ 7-8 ਹੁਆ ਹੈ ਹਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਯੇ ਵੀ ਗਲਤ ਹੈ ਯਾ ਯੇ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਅਭੀ ਗਈ ਥੀ ਮਾਡੋ ਤੋ ਉਧਰ ਪੌਦ ਵਗੈਰਾ ਕੋ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਲਗਾਇਆ ਔਰ ਮੁਝੇ ਚਿਪਕ ਗਈਆਂ ਸਾਰੀ ਕੀੜੀਆਂ ਇਤਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਥੀ ਕਿ ਹਸ਼ਰ ਕਿਆ ਹੁਆ ਹੈ ਚਲੋ ਆਪ ਐਸਾ ਕਰੋ ਆਪ ਜਬ ਤੱਕ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਵੋ ਫਰੈਸ਼ ਹੋ ਜਾਓ ਮੈਂ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਅਭੀ ਜਾ ਰਹਾ ਹੂੰ ਜੀ ਸਮਾਨ ਲੈਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਮੁਝੇ ਬਤਾਓ ਕਿ ਕਿਆ ਕਿਆ ਸਮਾਨ ਲੈਣਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਹਮਨੇ ਕੱਲ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਵੋ ਮੁਨਸ਼ੀ ਕੋ ਕਹਾ ਥਾ ਕਿ ਮੁਨਸ਼ੀ ਭਾਈ ਹਮਾਰੇ ਘਰ ਵੀ ਆਏ ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਘਰ ਵੀ ਖਾਣਾ ਛਾਣਾ ਖਾ ਲੇ ਤੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਾ ਚਲੋ ਆਜ ਕਾ ਖਾਣਾ ਆਪਨੇ ਸ਼ਾਮ ਵਾਲਾ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ ਤੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਮ ਆਏਂਗੇ ਤੋ ਇਸ ਲਈ ਆਜ ਉਨਕੇ ਲਈ ਖਾਣਾ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ ਤੋ ਚਿਕਨ ਲੈ ਆਊਂ ਕਿਤਨੀ ਲੈ ਆਊਂ ਬਿਰਯਾਨੀ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ ਚਿਕਨ ਬਣਾਉਣੇ ਹੈ ਉਨਸੇ ਪੁੱਛੋ ਯਾ ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਬਿਰਯਾਨੀ ਵਾਲਾ ਲੱਡੂ ਕੌਨ ਸਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਯੇ ਬੋਲ ਰਹਾ ਸ਼ਾਇਦ ਵੋ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮਿੱਠੇ ਚਾਵਲ ਅੱਛਾ ਆਜ ਆਪਕੀ ਟੀਚਰ ਨੇ ਕਿਆ ਕਹਾ ਬੇਟਾ ਮੇ ਘਰ ਪੀ ਪੜਨਾ ਕਿਆ ਕਰਨਾ ਘਰ ਪੀ ਪੜਨਾ ਘਰ ਵੀ ਪੜਨਾ ਔਰ ਬਾਲੋਂ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇ ਕਿਆ ਕਹਾ ਯੇ ਆਗੇ ਆ ਰਹੇ ਔਰ ਇਧਰ ਸੇ ਕਟਵਾਨਾ ਚਲੋ ਅਭੀ ਸੁਬਹ ਜਾਣਾ ਨਾ ਤੋ ਟੀਚਰ ਕੋ ਬੋਲਨਾ ਕਿ ਆਜ ਤੋ ਨਹੀਂ ਕਟਵਾਇਆ ਲੇਕਿਨ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਫਿਰ ਹੋਗੀ ਮੁਝੇ ਛੁੱਟੀ ਹੈ ਸੰਡੇ ਹੋਗਾ ਨਾ ਸੰਡੇ ਕੋ ਛੁੱਟੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਸਕੂਲ ਆਜ ਜੁਮਾ ਆਜ ਹਵਾਮ ਪੇ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ ਹਾਂ ਤੋ ਕੱਲ ਸਕੂਲ ਜਾਣਾ ਔਰ ਪਰਸੋ ਫਿਰ ਆਪਕੀ ਵਰਦੀ ਵੀ ਆ ਜਾਏਗੀ ਔਰ ਆਪ ਬਾਲ ਵੀ ਕਟਵਾ ਜਾਓਗੇ ਫਿਰ ਇਧਰ ਟੋਪੀ ਪਹਿਨ ਕੇ ਉਪਰ ਟੋਪੀ ਪਹਿਨ ਕੇ ਵਰਦੀ ਵਗੈਰਾ ਪਹਿਨ ਕੇ ਫਿਰ ਆਪ ਜਾਓਗੇ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੇ ਲੱਗੋਗੇ ਹੀਰੋ ਬਣ ਕੇ ਜਾਏਗਾ ਹਾਂ ਹੀਰੋ ਬਣੇਗਾ ਚਲੋ ਆਪ ਸਮਾਨ ਲੈ ਆਏ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਉਸ ਕੇ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਔਰ ਚੀਜ਼ ਲੈਣੀ ਹੈ ਮੈਂ ਚਿਕਨ ਲੈ ਆਤਾ ਹੂੰ ਚਿਕਨ ਔਰ ਰੋਟੀ ਬਣਾ ਲਾ ਤੋ ਵੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਹਤਰ ਹਾਂ ਬਿਰਯਾਨੀ ਨਾ ਬਣਾ ਜੈਸੇ ਆਪਕਾ ਦਿਲ ਕਰੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੀ ਬਿਰਯਾਨੀ ਬਣਾ ਦੇ ਅੱਛਾ ਦਹੀਂ ਵੀ ਲੈ ਆਣਾ ਚਿਕਨ ਵੀ ਲੈ ਆਓ ਚਾਵਲ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਮੇ ਰੱਖੇ ਮੈਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਪਾਪਾ ਚਾਵਲ ਲੱਡੂ ਔਰ ਚਿਕਨ ਔਰ ਗੋਭੀ ਮੇਰੇ ਬੋ ਕਿਉਂ ਨੂੰ ਪੁੱਤ ਹੈ ਅੱਛਾ 2 ਕਿਲੋ ਚਾਵਲ ਹੂੰ ਜਾਂ 1.5 ਕਿਲੋ ਬਹੁਤ ਹੈ 2 ਕਰ ਲੋ ਅੱਛਾ 2 ਕਿਲੋ ਚਾਵਲ ਹੂੰ ਔਰ ਸਾਥ ਮੇ ਚਿਕਨ ਹੋ ਔਰ ਕੋਈ ਮਸਾਲੇ ਵਗੈਰਾ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਮਸਾਲੇ ਸਾਰੇ ਹੈ ਬਸ ਚਾਵਲ ਵਾਲੇ ਕਿਊਬ ਲੈ ਆਣਾ ਬਸ ਚਾਵਲ ਵਾਲੇ ਕਿਊਬ ਔਰ ਧਨੀਆ ਵੀ ਲੈ ਆਉਂ ਸਭ ਧਨੀਆ ਵੀ ਲੈ ਆਓ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਠੀਕ ਹੋ ਜੀ ਪਿਆਜ਼ ਟਮਾਟਰ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਹੈ ਹੂੰ ਔਰ ਤੇਰੇ ਗ੍ਰੰਥ ਤੇ ਅਗੇਨ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਲੋ ਕਿਲੋ ਲੈ ਕੇ ਦੇਤਾ ਹੂੰ ਨਾ ਪਿਆਜ਼ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਆਜ ਕੇ ਹੋਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲ ਮੈਂ ਸਾਲਨ ਬਣਾਇਆ ਥਾ ਨਾ ਕਿਲੋ ਲੈ ਆਏ ਥੇ 10-12 ਸਾਰੇ ਥੇ ਜੇ ਮੈਂ 6-7 ਕਾਟੇ 6-7 ਰੱਖੇ ਉਹ ਆਜ ਬਣਾਉਂਗੀ ਗੁੱਡ ਹੋ ਗਿਆ ਹਾਂ ਜਾਓ ਆਪ ਜਾਓ ਆਪ ਐਸੇ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਜੈਸੇ ਖੁਦ ਘਰ ਸੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਨਿਕਾਲ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਹੋਤਾ ਘਰ ਸੇ ਕਿ ਨਿਕਲ ਜਾਓ ਐਸੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਾ ਨਿਕਲ ਜਾਓ ਐਸੇ ਜ਼ਰੂਰ ਬੋਲਾ ਜਾਓ ਉਹ ਜਾ ਰਹਾ ਹੂੰ ਕਿਉਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਰਹੀ ਹੋ ਆਪ ਬੱਚੇ ਕੇ ਸਾਥ ਨਾ ਭਾਈ ਯਹੀ ਖੇਲਤੀ ਰਹੋ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਊਂ ਨਾ ਫਿਰ ਆਪ ਕਹੋਗੇ ਮੈਂ ਫਿਰ ਫਰੈਸ਼ ਹੋ ਲੂੰ ਫਿਰ ਦੇਰ ਨਾ ਕਰਨਾ ਹਾਂ ਜਾਓ ਨਹੀਂ ਬੇਟਾ ਮੈਂ ਵੋ ਜਹਾਂ ਜਾ ਰਹਾ ਹੂੰ ਨਾ ਸਾਰੇ ਗੱਪ ਹੈ ਔਰ
मोटरसाइकिल जो है ना वो तिलक जाता है बहन भाई, जब तिलकता है ना तो फिर बंदा गिर जाता है। ना ना सामान ना झल्ले, मैं आपे झलते चाहो सा यार, हर टाइम नहीं होता ना बेटा, एक टाइम जाते हैं बस, हर टाइम थोड़ी बंदा साथ जाता है। हाय आज मेरी गाड़ी जो है ना वो मैं इधर खड़ी करना अंदर भूल गया, इधर धूप में ही बेचारी जो है ना वो रोती रही जलती रही। हाँ वे क्यों बाहर फिर रहे हो यार, इतनी गर्मी है इतनी धूप निकली हुई है, अल्लाह के बंदे चलो घर भागो। आज चिकन जो है ना वो इधर बस्ती से लेके आ जाता हूँ क्योंकि टाइम थोड़ा है, फिर अगर शहर जाऊँ तो ज़्यादा पेट्रोल भी खर्च हो जाएगा, इधर 20-30 रुपए महंगा मिलेगा लेकिन पास है। अल्हम्दुलिल्लाह जी सामान लेके जो है ना वो पहुँच चुका हूँ, और हसन जानी को मैंने बताया, हसन ये चिकन है कैसे खाओगे मुर्गी, वो ये बूटिया कीवे खोसे हैं, ये कीवे खोसे हैं। आपने भी नहा लिया? अल्हम्दुलिल्लाह जी गौरमे कंपनी की जो है ना वो बोतल भी ले ली, उसके साथ जो है ना वो चिकन भी ले लिया, उसके साथ जो है वो चावल भी ले लिए, और उसके साथ जो चावलों वाली क्यूब होती है वो भी ले ली। ओए विंटी वेसन यार ना तंग कर हसन, पीछे हो जाओ, गर्म है ये देखो, ये फुल गर्म है, फुल गर्म है, हाथ आपके जल जाएंगे यार, थोड़ा पीछे हो जाओ ना, ऐसे क्यों कर रहे हो, गर्म है, आ जाओ रानी, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। बहुत ज्यादा खुश है, हैप्पी है, कहता है बोटे, ये ना शापर को चक मार रहा था, कौन से बोटे वाले शापर, बोटे वाले हाँ। सच अच्छी खाई से पूछो क्या पहना हुआ है, इतनी हैप्पी है ये, क्या पहना हुआ है हसन, ये क्या पाती हो, दो पेंट शर्ट सोने सोने, चलो उतारो सामान सारा उतारो, दही मैं भूल गया हूँ, फिर दोबारा जाऊंगा, मिलती भी बड़ी मुश्किल है इस टाइम, सुबह तो मिलती है शाम के टाइम पर, चिकन है ख्याल करना, ये लो ये फ्रिज में रख दो फिलहाल, ऊपर वाले खाने में रख देना ताकि फुल यक हो जाए, क्योंकि चावल खाएंगे तो जुकाम हो जाए। इधर इधर ले आओ सोने, इधर ले आओ मेरे सोने, जुकाम नहीं होता यार, कुछ भी नहीं होता, ऐसे बातें होती हैं, जो होना है वो होना है। अब जब मुझे जुकाम हुआ था, मेरा गला सीना बंद हुआ था, मैंने कौन सा बोतल पी थी, वो ऐसे ही हो जाता है। इतनी आंखों से जलन निकल रही है। अच्छा यही मसला तो मेरे साथ है, मैं जब नहाता हूँ ना आंखें इतनी लाल हो जाती है, मेरी देखो कितनी लाल हो गई है, गर्मी है मेरे देखिए। चलो छोड़ो आप काम करो, बस पकाना शुरू कर दो, स्टार्ट करो इवेंट, पकाना इवेंट घंटे तैयार कर दो। हाँ अब क्या टाइम है, अब टाइम वो है कल वाला है मेरे ख्याल में, क्या मतलब कल वाला, बताओ तो सही क्या होता है, ये मेरे पास घड़ी है, अभी 20 मिनट बाकी है 5 बजने में, बस 5:30-6 बजे बन जाएंगे, ठीक है 6 बजे सही, ओके हो गया घंटे बाद, हाँ हाँ घंटा सवा घंटा, क्योंकि अभी मैंने मसाले काटने शुरू करने हैं ना, सही है। अभी जो है ना हम पहले चिकन जो है ना पुसा के रख देते हैं नमक लगा के, ताकि ये जल्दी से जो है ना, हाँ नमक हम जब पुसा के रखेंगे ना उसमें नमक डाल के रखेंगे, सारा ब्लड वगैरह अलग हो जाएगा। आज मैंने कुछ गर्दने भी ज्यादा ली हैं, कलेजी भी ज्यादा ली है, क्योंकि कलेजी मैं खुद भी शौक से खाता हूँ, सबा भी वैसे सारे बच्चे भी, और जो गर्दन है ना वो ये शौक से खाती है, और इसकी गर्दन फिर भी मोटी नहीं हो रही, इसने एक मोटी गर्दन वाली लेडीज को देखा था तो इतनी ज्यादा कहती है गर्दन, मैंने फिर सबा को बोला, मैंने कहा ये ना गर्दने खाती है, इस वजह से इसकी ये जो गर्दन है ना ये बहुत बड़ी मोटी थी, मेरी जो गर्दन बनी हुई थी जब से गर्दन खाना शुरू किया वो भी चली गई, हाँ तो मैंने तो ऐसे मजाक की थी अफसोस है यार मजाक नहीं। अच्छा दही लेने जाओगे क्या? हाँ नमक नहीं है, अच्छा फिर ले आऊंगा, 2-3 थैले ले आना क्योंकि आजकल ज्यादा नमक इस्तेमाल होता है। अच्छा ठीक है ठीक है। ओए बर नहीं ये खराब हुई पड़ी है, ओ सिवा लिया फिर ये ऊपर वाले खाने में रखी थी क्या? नहीं नीचे थी, आजकल कूलिंग भी तो बहुत ज्यादा कर रही है ना फ्रिज, ये देखें धुआं निकलता है फुल, ये मिसाले वगैरह काट के ना सारा कुछ काट के मीठा गिलास पानी का तो बना देना,
अहमद इतनी ना पियो यार, अल्लाह का वास्ता है। जब मैं एक टाइम पीती हूँ आप तीन टाइम शुरू हो गए, क्या होता जा रहा है आपको? मौसम नहीं है अभी पीने का, आप तो पीछे पड़ गए हो। नहीं, दो टाइम पीऊँ, तीन टाइम पीऊँ, मैं क्या पीता हूँ? पानी पीता हूँ अल्लाह की बंदी, तो आपको क्या मसला है? पानी नहीं पीना चाहिए, सारा का मौसम है, बुखार, जुकाम, खांसी। केड़ी शह का मौसम है? सारहा का मौसम। सारा मतलब खांग, नजले, बुखार, ये इस चीज का मौसम है। फिर ये मीठे पानी की वजह से बीमार पड़ जाओगे, फिर कौन करेगा ये सारा? तकलीफ होती है आपको? हाँ तो और क्या, बीवी को तकलीफ नहीं होती? नहीं नहीं, देखभाल करने की तकलीफ, वो तो तकलीफ मुझे होगी ना जब मैं बीमार होऊंगा, लेकिन वो दूसरी जो संभालने वाली तकलीफ होती है। आपने कहा फिर आपको कौन संभालेगा? वो उसकी बात कर रहा हूँ। अच्छा अच्छा, खुदा ना खास्ता यार, कितने खाने पड़े हुए हैं हमारी फ्रिज में, वो उधर भी खाना, इधर भी खाना, वो नीचे भी खाना, और साथ में वो गोभी वाला खाना। क्या बात है, टमाटर भी सही है या गलिए पेन? बिल्कुल खुद उबेन छिते। अच्छा नान पड़े हैं? नहीं, बेबो को उस टाइम एक नान दिया, अभी बेचारा एक रोटी उठा के खा रहा था, वो दूसरा उसका नान क्यों नहीं दिया उसको? वो उसने कहा था मैं जब यही ढेर। अच्छा वो फिर वो चलो, वो उसको ढेर था, वो जो बेबो वाला एक बच्चा है। सुनो, मुंशी वो अबू ने भी नहीं खाया था ना, तो फिर जो है ना अबू के दो नान लाए थे। वही सुनो, दो नान अबू वाले थे, एक बेबो वाला था, तीन नान थे ना। फिर मैं थी, मुंशी था और मुंशी की बेगम, वो कहते हमें भूख लगी तो फिर मैंने उनको दे दिया। अच्छा अच्छा, आप सीधा बता देती कि जो नान रखे थे मेहमानों को दे दिए, बात खत्म। बात बढ़ाने की जरूरत थी, मुंशी खाई, बेगम खाई, मैं खाया, बोला अबू वाले नान थे, बोला बेबो वाला वाला एक नान था, बोला इतनी बात को क्यों बढ़ाया? वादे करके बता रही थी मैं भी। अच्छा चलो, शुक्र है इसने जी वाजे करके जो है ना वो बताया है, मुझे भी तसल्ली हो गई है चले, कि मेरे नान जो है ना वो जाये नहीं हुए, किसी इंसानों के मुंह में आए हैं। चले काटना शुरू करते हैं जी, आप सब देखते रहें कि हम कैसे काटते हैं। कैसे काटते हैं? छुरी के साथ काटते हैं हम। तो और किस चीज के साथ काटते हैं? छुरी के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह जी, ये काम जो है ना कंप्लीट हो गया। इसको ढांप के रखा करो सबा, मक्खियां जो है ना ऊपर बैठ रही थी। जल्दी से ना वो कपड़ा दो, ये इसके ऊपर जो दिया हुआ है ये आप इसके ऊपर दो ना, ढांप के रखो। चलो पता है ना मक्खियों से महफूज है रानी। चिकन धो लिया? निकली हैं वो गर्दने और कलेजी। क्या एक कलेजी एक गर्दन? नहीं नहीं, बहुत होंगी। राज के खाना तू गर्दने, अगर फिर भी राज ना हो ना तो मेरी गर्दन पकड़ के पका के वो खा जाना। आपकी गर्दन खा जाऊंगी तो केवल वो मेरा जो सर है, पता है क्या करना आपको, मैं तरीका बताता हूँ। मेरी आप गर्दन खा लेना, फिर ये जो सर है फिर इसको यहाँ पे लगा देना, मैं मतलब मेरा जो ऊपर सर है ये थोड़ा नीचे आ जाएगा, बस बात खत्म। मैं बिड्ढा हो जाऊंगा ना थोड़ा सा। कौन सा बच्चों के जो आप बीते होंगे ना? नहीं नहीं, वो गर्दन थोड़ी सी नीचे कर देना, बस गर्दन खा जाना। एल्फी के साथ चिपका दो। हाँ एल्फी लगा देना। मैंने आपको कहा था मुझे चौड़े पहले ना, हम ऐसे ट्राई करने के लिए ना आपकी गर्दन देखेंगे, ठीक है? उसके बाद अगर मतलब आपकी गर्दन अच्छी लगी खा लेंगे, उसके बाद फिर मेरी गर्दन। हाँ तो जी हंसी मजाक तो फिर आपको पता है हम करते रहते हैं। ये नहीं कहना कि गर्दने खा रही है, अल्लाह पाक जो है ना इंसान को बनाया है, ये कोई खा। अच्छा ये ना एक और बात यहाँ पे मुझे याद आ गई कि बड़े बड़े होटलों के ऊपर ना, आप सब ने देखा होगा कि बड़े शहरों के अंदर ना अजीब किस्म के यानी के वो सिस्टम मिलते हैं। कोई जो है ना वो गद्दे पकाए हुए होते हैं, कुत्ते पकाए होते हैं, अस्तगफिरुल्लाह, किसी को पता ही नहीं चलता, इतनी टेस्टी कढ़ाई बनाई हुई होती है उन्होंने। अब हम जब मतलब हम जाते हैं ना बड़े शहरों में या बड़े बड़े होटलों पे हम जाते हैं ना, यानी कि हम अपने शहर से जो अदर यानी कि जैसे बड़े बड़े शहर लाहौर, कराची, पिंडी, इधर उधर जो बड़े बड़े यानी कि वो हैं, उधर हम कोशिश करते हैं, हम कहते हैं यार दाल दे दो, दाल दाल खा लेते हैं। खाना भी नहीं चाहिए बाहर से।
हाँ बाहर से यार किसी का क्या इतबार है क्या खिला दे। गुनाह तो खैर उनको है, अब हमको तो नहीं है ना, क्योंकि हमने तो हमें तो पता नहीं होता ना। हिफाजत तो जरूरी है ना। वो मेरे ना तीन दोस्त थे, वो होटल पे खा रहे थे खाना, बहुत मज़े की बात है, मुझे साथ ले गए। उस दिन मज़े की बात ये है कि हम चारों दोस्त होटल पे खाना खाया, कढ़ाई खाई, तो तीनों दोस्तों ने ना आपस में खुश मुस की। मैंने कहा यार क्या बात कर रहे हो, कहता यार आज ना लगता है इन्होंने हमें बकरे का गोश्त जो है ना वो नहीं दिया, आज ये किसी और चीज़ का गोश्त दिया है, हम नहीं खाते। इस तरह बातें हो रही थी तो होटल वाला आ गया, वेटर को बुलाया हाँ भाई इधर आओ, तो वो आ गया जी। उन्होंने कहा रोज़ गोश्त इतनी टेस्टी होता था, ज़बरदस्त होता, आज इसका जायका भी चेंज है, आज हमें ये बिल्कुल भी सही नहीं लग रहा, रोज़ हम खाते थे उसका अलग जायका होता था और ये जो हम खा रहे इसका अलग जायका है। तो जब वेटर ने कहा कि यार मैं आपको बात बताता हूँ, बहरहाल आपने किसी को नहीं बतानी, तो उन दोस्तों ने कहा ठीक है हम नहीं बताएंगे, आपका भी नौकरी का मसला है तो आप। उसने कहा जब आप रोज़ खाते थे वो गधे का गोश्त था, जो आप कहते हैं आप रोज़ खाते थे वो गधे का था, आज छापा पड़ा है होटल पे और फूड अथॉरिटी वाले आए थे और पकड़े गए हैं, अब आज जो खा रहे हो ये ओरिजिनल बकरा खा रहे हो। ओए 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 ओए, इतनी ज़्यादा हंसे, वो तो तीनों दोस्त उल्टियाँ करने लग गए पिछले गोश्तों को यार करके। आप कहती हैं ये मेरी 2 किलो की बाल्टी है और चावल अभी बच गए हैं। चावल 2 से ज्यादा है। वह यार 2 किलो लेके आया हूँ, तोल के आया हूँ कंडे पे दिमाग। ये पानी हो सकता है, पानी वजनी होता है, ये बच जाते होते हैं अल्लाह की बंदी। चावल 2 किलो से ज्यादा है यार, दुकानदार को पागल हैं जो आप हमें ज्यादा दे देते हैं हर दफा। नहीं नहीं ऐसी कोई भी बात नहीं है, पानी इसमें भरो तो 2 किलो हो जाएगा चावल, या कोई आप इसमें जो है ना आप कपाह की फुल कर लो, कपास की वो कितनी होगी। हाँ तो हर चीज का हिसाब अलहदा होता है। आज हम पका रहे हैं सब्ज मिर्ची वाला पुलाव। सब्ज मिर्ची वाला बना रहे? बिरयानी नहीं पुलाव है, बिरयानी तो वो होती है तह वाली। बस नाम दे देते हैं बिरयानी का, बरल हमारी ये बिरयानी नहीं होती, वो बिरयानी और होती है जो हमने वो उधर अहमद वालों के घर खाई थी ना, अहमद ने खुद बनाई थी। ये पत्थरी उठा ना वो वाली है, कितनी जबरदस्त बनी हुई थी। आपका नाम से लेके ना, मैं भी कभी ऐसे बना के खिलाऊंगा आप सबको। 7वां साल चल रहा है यही सुनती आ रही हूं, पता नहीं वो कौन सा दिन होगा जो मैं। अभी मुझे गर्मी लगती है ना, थोड़ा मौसम चेंज होने दो फिर मैं आपको बिरयानी बना के खिलाऊंगा। चलो देखते हैं कब मौसम सही होता है, कब आपको गर्मी पड़े। अल्हम्दुलिल्लाह कढ़ाई में हमने वो चीज डाल दी है जो कि बहुत तकलीफ दे होती है। इंसान का गला खराब, ये बीमारियां सारी इससे लगती है। हम ये बात नहीं होती जो हम इस्तेमाल करते हैं, इससे नहीं होती बीमारी। अच्छा वो की मतलब क्या गाल करनी पड़ी? हम ऑयल खाते हैं ना, ऑयल से बीमारी नहीं लगती। अच्छा वो देसी घी से लगती है। यार मुझे आपकी समझ नहीं आ रही, ये ऑयल है ना ऑयल से तकलीफ। तकलीफ फिर क्या देती है, तकलीफ तो बताओ ना। तकलीफ तकलीफ डालता देने। आपने बोला है हम वो चीज डाल रहे हैं जो तकलीफ देती है, इस पे जरा आप थोड़ा सा वाजे कर दें। हम जो है ना घी डाल रहे हैं और ये बहुत ज्यादा तकलीफ दे, और आप सबको पता है कि ये कितनी महंगा और समझो ये इंसान का ब्लड ही है। अच्छा अच्छा। और जब मैं ये घी डालती हूँ और मेरे हस्बैंड का मुंह देखने वाला होता है, मेरा मुंह जो है ना वो देखने वाला होता है, यकीन करें। सही कहा है जी, बाकी सच बात है। चलें जी अभी जो है ना हम मुंह तो रोज ही देखते हैं, लेकिन अभी जो है ना हम पहले प्याज डाल लें, उसके बाद जो है ना फिर जो होगा देखेंगे। अगर सारी मिर्ची यही डालोगी तो फिर तो फीके बनेंगे ना। नहीं रेड भी डालेंगे।
आधी रेड आधी सब। अच्छा आधी आधी करके, आधी आधी करके फिर कैसी बनेगी, मजे की ना? जबरदस्त। वैसे तो आपकी बेगम चावल मजे की बनाती है आजकल। आजकल जबरदस्त यार सबा, वाकई बात ये ठीक है आपकी। आजकल इतनी टेस्टी चावल होते हैं ना, खा खा के ना बंदा रजता ही नहीं है। अच्छा मैं ना अभी दही का बंदोबस्त कर रहा हूँ। नमक की 3 थैलियां दही मैं अभी लेके आता हूँ, ठीक है? जल्दी आओ। और मेरे लिए चीज भी ले आना। चीज क्या मतलब? शाय। शाय ले आऊं? खाने वाली शाय? दो रसगुल्ले नहीं, आप छोटी बच्ची हो जो ऐसे शाय ले आना मेरे लिए, मांगती हो। चीज तो का है? दो चमचम और एक वो यार ये नहीं मिलते अभी इधर, चमचम वगैरह ये नहीं मिलते, बेकरी थोड़ी है इधर। शहर में जब जाते हैं बंदा वो स्वीट से लेता है, ये दो नंबर ऐसे सही नहीं होते। अच्छा जो और कोई बिस्कुट वगैरह कोई निमको वो बता दो। मजाक नहीं है, अच्छी चीजें जो इधर सही है मैं वो बता रहा हूँ। जब शहर जाऊँ फिर आप बताया करो, जैसे बर्फी उस दिन ले आया था, चमचम हो कोई चीज वो, फिर शहर से स्वीट्स बेकर से लेना चाहिए। अच्छा हाँ जी, चलो इधर से फिर वो ले आना, वो कौन सा है बिस्किट, नान खताई बिस्किट और जो है ना एक वो ले आना 40 वाली निमको जिसमें सारी मुंगेरिया और किशमिश होती है। 40 रुपए वाली निमको? अच्छा हाँ ठीक है, ढूंढ रहे थे। हाँ बेबो कहाँ गए थे बेटा? वकार होने के घर। खेलने गया होगा और क्या करने गया होगा। तो जी प्यारे बहन भाइयों, अभी जो है मैं घर पहुंच चुका हूं और तकरीबन मैं 10 मिनट लेट हुआ, तो काफ़ी मैंने बातें सुनी है, उसके बाद जो है ना मैंने कैमरा ऑन किया है, तो ये असद भी गवाह है। किवें हीरो? तो ये नमक आ गया सबो, ओ चावल धुई गए ना, क्या बताया तो है, अब ऑफ कैमरा सारी बातें हो गई हैं, तो बस अब कैमरे में बताना ज़रूरी है कि मैं कहाँ था इतनी देर, 10 मिनट लेट हो गया मैं। दही पहली बात है मिल नहीं रही थी, शुक्र करके मिल गई है, और वो भी पूरी में जितनी पई है ना पतीले में सारी, कोई दुकान नहीं छोड़ी बस्ती की, सब दुकानों पे गया। हुई हुई भाई सबको कुछ ना कर, आप सिर्फ रोटी बना ले, ये चावल रखे रहे कल बना लेंगे, ये रोटी बना लो बस, ये ठीक है। मैंने भी यही सोचा हुआ है यार, ये चेक तो कर क्या बना दिया आपने यार, जबरदस्त कमाल यार, थैंक यू सो मच। सारी बातों को भूल जाते हैं हम, इसको देखो आप बस। मैं क्या नहीं भूली, मैं 10 मिनट लेट क्यों हुआ उसको भूल जाते हैं, ये विजाला चेक करें आप बहन भाइयों, ये नमक वो तो दूसरा यखनी भी वो भी नहीं मिली, यखनी जो आपने बोली थी, यखनी जो कौन सी यखनी, यो मैं क्या मैंने बोला, ये नमक लाल मिर्च कहाँ है? लाल मिर्च भूल गया यार मेरा, पत्नी दिमाग कहाँ था, वो तेरा नान खटाई भूल गया, बेटा नहीं बैठा रहेगी कि था तेरा दिमाग, वो ना नान वाली सेने तो होना कहीं थोड़ा, वो नान खटाई भी भूल गया, मिर्चें भी भूल गई, अब इसमें डालनी है मिर्चें या है तू मन बता मारा घंटा ब्या, पता नहीं कहाँ होता है आपका अक्ल, कसम से आप सोने लेने गए थे पता नहीं कहाँ दिमाग होता तेरा, चावल का अरे जब आपने उसके सर पे हाथ लगाया कैसे मासूमियत से देख रहा था यार, ऐसे ना क्या करो, हाथ धो पहले, ये मिट्टी है सारी हाथों पर, चलो धो और टूटी थे, ये क्या किया है अभी ने लाया मैंने आपको, कलेजी बन जाए देते हैं पहले जो है ना, मैं ले आता हूँ सभा के लिए कुछ, चलो हाथ धो आओ आप, हाथ धो आओ, चलो ये लो सबो। अच्छा निमको आपने बड़ी बोली थी ना, पता कितने वाली मैंने ली है, 150 वाली निमको, मैंने कहा यार कोई बात नहीं कभी कभी तो, छोटा एक जो है ना वो छोटा लिखा हुआ है, गौर से देख 50 बड़ा लिखा हुआ है, एक छोटा भी लिखा, दिमाग ना खराब किया करो, आरएस आगे डैश है 50 रुपए, हाँ जो डैश है वो एक हो गया ना, आगे 50 150 हो गया, हाँ मैं जान गया,
ये निम्को तेरी है, बाकी सारी चीजें बच्चों की। हाँ मेरा नान खताई, वो नान खताई। हूं मैं मिर्चा, अभी जरूरत है मुझे, एक चीज बता दे अभी है जरूरत। हाँ। मैं मिर्चें भी ले आता हूँ और नान खताई। ये तो आपका दिमाग कहाँ था, पहले ये बताओ आप लेने पे सो गए कैसे? यार दही ने मेरा दिमाग शार्प कर दिया, कसम दही ने ना। इसीलिए कहती बाइक मुझे सिखाओ मैं कूद जाए। यार मैं तो 5-10 मिनट लेट हुआ, दही ढूंढते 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 ढूंढते, सुबह के टाइम हर किसी के पास होती है, शाम के टाइम नहीं मिलती। अब मैं दही ढूंढने के लिए हर किसी के घर, हर किसी की दुकान पे गया मैं। दुकान हमेशा सच का साथ देती है। यार वो नहीं अम्मा, यार वो नहीं अम्मा, चलो क्या है। अभी जो है हमने चावल डाल दिए हैं, आपको एक एक चीज इंशाल्लाह दिखाऊंगा पूरे तरीके से कि किस तरह से ना आज हम बना रहे हैं। पहले ना कुछ कुछ शॉर्ट कर जाते थे, आज इंशाल्लाह मैं बैठा हूँ साथ। कुछ दिखाया है आपने? हाँ दिखाया तो है, टमाटर डाले हैं, प्याज डाले हैं, मिसाले तो हर किसी को पता है। ओ यार मिसाले तो हर किसी को पता है। ओ हेलो भूल गई हो क्या है? पानी डालती फिर वो उबलते फिर चावल डालती, भूल गई आज। मैंने जानबूझ के किया। हूँ पानी फिर पानी डालोगी? पानी डाल दूंगी अभी। यार तबाह हो बर्बाद। मैं अच्छा मैंने समझा सुभाग की भूल गई हो आप, क्योंकि पहले पानी डालती थी जब वो उबलता था फिर चावल डालती थी, आज तो आपने पूरी बिरयानी बना दी है। अब पानी डाल दियो, कमाल है यार। प्यारे बहन भाइयों अभी अभी जो है ना वो एक खबर मिल गई है जो कि मुझे यकीन है 100% जो है ना वो ओके है। अभी जो है मैं ऐनक उठा रहा हूँ और माजरत के साथ मैं अभी कुछ भी नहीं दिखा सकता। हम यहाँ से जो है ना वो रवाना हो रहे हैं, निकल रहे हैं, उधर सब भाइयों को भी बुलाता हूँ, गाड़ियां निकालते हैं। सबा मैं जा रहा हूँ यार। किधर? मैं जा रहा हूँ, एक खबर मिली है जो पक्के बंदे ने खबर दी है कि नंबरदार कहाँ पर है, तो हम जो है ना उधर जा रहे हैं। अच्छा। आप ये सारा को दिखाओ, मेहमानों का खास ख्याल करना, उनको खाना वगैरह सही से खिलाना। हम इंशाल्लाह वापसी आए तो हम वापसी पे खाएंगे, ना आए तो फिर आपने सुकून से सो जाना, पता करना है हमारा बस, ठीक है? और आपने सो जाना है, कोई मसला नहीं है। भाइयों को जाके बताता हूँ कि भाई जल्दी जो है ना वो गाड़ी निकालो, क्योंकि असलम भाई हम जितनी जल्दी पहुँचेंगे ना उतनी हमारे लिए अच्छा होगा। मैं अपनी छोटी गाड़ी पे जो है ना वो हम नहीं जाते, क्योंकि जो बड़ी गाड़ी पे जाएंगे ना उससे सफ़र जो है ना वो आसान हो जाएगा, और ऊपर से शाम भी हो रही है, मगरब की अजानें जो है ना वो होने वाली हैं। यार मुखलिस भाई जी जी जल्दी निकलो, एक पक्की खबर मिली है, जल्दी से अभी आज, और असलम भाई को भी बोलो, सबको बोलो कि हम यहाँ से अभी हमने रवाना होना है। नहीं हो गया, पता चल गया है कोई? आप बस चलो हमारे मेरे साथ। चल लो यार, देर निकलेगा। असलम भाई आमी यार गाड़ी तक कढ़ी है, गाड़ी कढ़ी है यार, चलना है हमने जल्दी फौरन, दरवाजा गड्डी सारे कढ़ो बाहर। गाड़ी में अपनी निकाल सकता था, लेकिन बात यह है कि हमारा सफ़र जो है ना वो बहुत ज़्यादा लंबा भी है, और यानी कि ख़तरनाक रास्ता है, और हमें बिल्कुल पक्की खबर मिली है कि इंशाल्लाह ताला जहाँ पर नंबरदार मौजूद है और लोगों ने खुद देखा है और जिन लोगों ने मुझे बताया है वो मेरे जानने वाले हैं, पहचानने वाले हैं, और कभी भी उन लोगों ने झूठ नहीं बोला, और हमारा उनके साथ कोई ऐसा ताल्लुक नहीं है कि वो लोग मजाक करें या इस तरह से कोई बात हो। चलें जी अभी जो है ना हम यहाँ से इंशाल्लाह रवाना होते हैं। गाड़ी आप चला लोगे ना? जो है बिल्कुल स्पीड से जाना है हमने। ओके गाड़ी चला लोगे ना? ये एक लेके जानी है। हाँ एक लेके जानी है। आप चलाओ फिर रास्ते में देख लेंगे, अभी साफ रोड आप चला लो, फिर बाद में जो कच्चे के रास्ते जो जंगलात वगैरह ये चीज़ उधर फिर मैं खुद हैंडल कर लूँगा, ठीक है? चलो बैठो यार मुखलिस भाई जल्दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, चले चले भाई जल्दी करें, जल्दी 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 निकलना है। या अल्लाह हमें कामयाबी अता फरमाना मेरे वाले, कामयाबी अता फरमाना। अचानक से फोन आया अभी? हाँ हाँ अभी यार पक्के बंदे ने खबर दी है, मेरा वो बहुत अच्छा दोस्त है।
मौलवी कित्थे है? मौलवी आ जाओ यार जी, जुलने जल्दी जल्दी, उन्हें खबर रही है तो आप हूने निकलने गाड़ी बारों यही खड़ी है। शाम ठीक है तो बस आ निकलने वाली गाल करूं। अभी जो अजाने हो रही हैं जी, अभी जो है हम यहाँ से डलवा रहे हैं जी पेट्रोल, और पेट्रोल डलवा के इंशाल्लाह फिर हम आगे निकलेंगे फौरी, क्योंकि आगे फिर रास्ते में जो है ना वो पेट्रोल पंप्स वगैरह नहीं आते, जिसकी वजह से जो है हमने कहा इस पंप से जो है ना डलवा लेते हैं। और काशे भाई कैसे हो? ठीक हो? खैरियत से हो? अल्हम्दुलिल्लाह। 1500 का पेट्रोल हमने डलवाया है, क्योंकि गाड़ी में हमारा पहले भी जो है ना वो फ्यूल काफ़ी पड़ा हुआ है, तो हमने मज़ीद जो है ना अपनी हिफाजत के लिए हमने कहा चले मज़ीद थोड़ा सा पेट्रोल डलवा लें, ताकि रास्ते में जो है ना वो हमारे साथ फिर कोई मसला ना बने। अभी जो है हम रवाना हो चुके हैं, आप सब देख सकते हैं अभी मेन रोड है, उसके आगे जो हमारे रास्ते आएंगे वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हैं। इंशाल्लाह मुखलिस भाई आप जो है ना सफ़र रखें, इंशाल्लाह ताला हमारी मेहनत जो है ना आज रंग लाएगी इंशाल्लाह ताला। आज हमारे साथ असलम भाई भी जा रहे हैं, क्या पता असलम भाई के वसीले से जो है ना वो आज असलम भाई जा रहे हैं, क्या पता असलम भाई के वसीले से आज हम खाली वापस ना आए, नंबरदार को ले आए। अरे बहन भाई आज भी जो है ना वो हम रास्ता भूल गए, अभी दोबारा से जो है ना वो मोड़ काट रहे हैं। पहले भी हम जब एक दफ़ा एक बस्ती में गए थे उस टाइम भी हम रास्ता भूल गए थे, तो आज भी हम रास्ता भूल रहे हैं भाई। ये जो पेट्रोल पंप आ रहा है ना इसके साथ सड़क जा रही है, ऐसे सीधा चलो और ये खंभे के साथ आपने मुड़ना है। ये इधर से ना कोई गाड़ी या मोटरसाइकिल ये चीज़ निकलेगी, ये सामने इधर फिर बट्ठे भी है ना वो जो गधा खड़ा है। हाँ गधे से पता नहीं आगे है या यही है, ये है ये गधे से पहले ये सड़क है, ये वाली मुड़ गई। हाँ ये वाली मुड़नी है आपने, मैंने कहा नहीं यही सड़क है यही पेट्रोल पंप है, आपने कहा नहीं हम आगे आ गए, मैंने कहा नहीं यहाँ पे ये सड़क है। ये जो आप सिटी कह रहे थे वो उसकी दीवार वो सामने है देख, कच्चा रास्ता है यार ये सारा, आगे जंगल भी आएगा ये आगे सारा जंगल आएगा, और लाके वगैरह गाड़ी को लाक रखना है बिल्कुल। दूर दूर के ये देहात गांव है ना, बाकी में को एक वीरान चीज, ये मगरब के बाद वीरानी हो जाती है। तो जी प्यारे बहन भाइयों अभी मैं एक बात यहाँ पे शेयर करूँगा कि यार हमें बहुत ज़्यादा दुख हुआ, बहुत ज़्यादा अफसोस हुआ। सबसे पहले तो बात ये है कि अल्लाह करे ये सच हो, अल्लाह करे ये सच हो और जो हमें रिपोर्ट दी गई है वो बिल्कुल ओके हो, और हम जब घर में पहुँचे तो नंबरदार बैठा हुआ हो, तो रात का टाइम है या बैठा हुआ होगा या सो रहा होगा, वो वैसे जल्दी नहीं सोता था, लेकिन ये है कि गाँव के हिसाब से फिर अब हमारे गांव में जब हम जाते हैं लोग ईशा की नमाज पढ़ के सो जाते हैं, हम जागते रहते हैं वो सारे सो जाते हैं बिल्कुल। तो अब तो मौज़म के पास जो है ना वो मोबाइल वगैरह भी नहीं है, तो साफ ज़ाहिर है वो भी सो जाता होगा। तो इस तरीके से ना अभी मैं आपको एक जो बात बता रहा था कि यार इंसान पता नहीं क्या क्या सोचता है क्या क्या करता है, पर वही होता है जो मंजूर खुदा होता है, ठीक है। दूसरी बात ये, आपको जिस पे बहुत ज्यादा यकीन होगा, जिस पे बहुत ज्यादा एतमाद होगा, जिस पे आपको होगा यार हमें बिल्कुल इस पे बात ही नहीं करनी, और हमने जब से हमारा नंबरदार जो है वो घर से रवाना हुआ उस दिन से लेकर आज तक हमने उस बंदे का जिक्र तक नहीं किया, हमने हमारे दिमाग में नहीं था कि यार नंबरदार इसके पास गया होगा या इसके घर होगा, हमने ये सोचा भी नहीं था। लेकिन यार वो कहते हैं जिसका जिक्र भी ना हो, जिसके पास मतलब आप सोचा भी ना हो, मतलब तो ज्यादातर उसी के पास जो है ना, मतलब वहमो गुमान में भी ना हो ना। हाँ वहमो गुमान में भी ना हो, बिल्कुल ऐसे वहमो गुमान में नहीं था यार। अब हमने हर जगह पता किया आप सबके सामने, सब यूट्यूबरों के घर गए, रिश्तेदारों के घर गए, अलीपुर असलम भाई थे उधर उन्होंने सारा पता किया, बहावलपुर वालों को फोन किया, हर जगह पे फोन किया, लेकिन कहीं पर भी उसका कोई जो है ना सुराग ना मिल सका। लेकिन
यहाँ पर आज जो हमें रिपोर्ट मिली है उस बंदे ने कहा कि यार अहमद भाई, मैंने कहा देखो यार आपका एहसान है, आप अगर ये समझो कि आप जो है ना, हम आपका नाम बताएंगे कि आपने हमें बताया है फलां बंदे ने, हम ऐसा हरगिज नहीं करेंगे। क्योंकि देखिए उस बंदे का एहसान है जिस बंदे ने हमें गाइड किया, बताया कि यार आप आज रात इस जगह पे आ जाओ, यहाँ पे आपका बेटा जो है ना वो रह रहा है, यहाँ पे आपका बेटा रह रहा है, और जिसके घर रह रहा है उसको आप रोजाना मिलते भी हो, जिसके घर में रह रहा है आप उससे रोजाना फोन पे भी बात करते हो, आप उससे मिलते भी हो, आप उसके साथ चाय बोतल भी पीते हो। तो यार अभी चलते हैं और दुआ कीजिए नंबरदार बैठा हो, और उसके बाद जो हम करेंगे आप सबके साथ दिखाएंगे कि हम क्या करने वाले हैं, और उसने क्या सोच के जो है ना वो नंबरदार को अपने घर में रखा हुआ था, उसको थोड़ा सा भी एहसास नहीं आया, थोड़ा सा भी ये रहम नहीं आया कि यार हमें बता देता कि यार उसने नहीं आना, या वो मतलब नहीं मान रहा, या है मेरे पास आप, मैं ऐसा ऐसा उसको मना के मैं वापस ले आऊंगा, इस तरह से कोई बात कर देता, मुझे खाली बता देता, मैं खाली भाभी समीना को बता देता कि भाभी आप परेशान ना हो, नंबरदार बिल्कुल ठीक है, अपने घर में है, इतना तो बंदा कर सकता था ना। चले खैर, अब तो इंशाल्लाह पहुंचने वाले हैं, तो आप सबके साथ शेयर करेंगे, बस दुआ कीजिए गांव इस घर से खाली ना आए, वरना मैं पहले सुबह आपने देखा मैंने हिम्मत हार गए, मैंने कहा यार आप पुलिस ही ढूंढेगी, हम नहीं ढूंढ सकते, हमारा बस की बात नहीं है, तो हम बैठ गए थे, बाकी जो है ना जो रब को मंजूर इंशाल्लाह दुआ करनी है। अभी जो है हम रास्ता फिर भूल रहे थे, अभी इस गली में जो है ना वो मोड़ रहे हैं, आगे ना एक करियाना की शॉप आएगी, हमने ना वहाँ पे जो है ना वो रुकना है, वहाँ पे रुक के ना गाड़ी, मुखलिस भाई हम उसके घर गाड़ी नहीं लेके जाएंगे, हम पैदल जाएंगे, क्योंकि गाड़ी की लाइट है या इस तरह वो छुपा दे या कुछ करे इस तरह, गाड़ी थोड़ा दूर, गाड़ी यहाँ गाड़ी इस दुकान वाले को देते हैं कि आप गाड़ी का ख्याल रखें, हम जो है ना उनके घर जो है ना हम पैदल जाएंगे, लाइट भी ना जाए, आवाज भी ना जाए, हाँ कुछ भी नहीं, चुप करके अपना जाएंगे बस, हमें नंबरदार नजर आ गया तो फिर हम अपना कैमरा ऑन कर लेंगे। अभी जो है हम दुकान पे पहुंच रहे हैं और यहाँ पे जो है ना हम गाड़ी खड़ी करते हैं और फिर जो है ना हम उसके घर जाएंगे, यहाँ पे खड़ी करके ना उसको, ओए वो नंबरदार नहीं बैठा, वो दुकान पे, हाँ नंबरदार है यार, नंबरदार बैठे खुद इथे दुकान पे बैठे, सामने जो है ना दुकान के ऊपर ही नंबरदार बैठा है, वो यार खुद नंबरदार है, सबर कर मुगले, सबर कर सबर कर, प्यारे बहन भाइयों अभी जो है हम नंबरदार को लेके घर रवाना हो रहे हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र, साथ में जो है ना वो नंबरदार बैठा हुआ है, लाख लाख शुक्र, तो अल्लाह पाक का लाख करम है, अल्लाह पाक का लाख शुक्र है, हम जितना भी शुक्र अदा करें उस रब पाक का, उस साथ का, वो कम है। तो बाकी जो है अभी रात का टाइम है, हमें अभी जो है ना वो जैसे एक दुख में इंसान का दिमाग काम नहीं करता, अभी खुशी में जो है ना हमारा अभी कोई दिमाग काम नहीं कर रहा, तो अब जो है ना हम कल इंशाल्लाह ताला वीडियो में बताएंगे और इससे भी पूछेंगे तू कैसे यहाँ पे आया, तू कैसे यहाँ पे गया, किसने तुझे यहाँ पे दुकान पे जो है ना वो खड़ा करवाया, और जो है वो घर से तू निकला फिर बाइक पे गया, किस पे गया, कौन साथ था, अभी तू किसके घर में रह रहा था, ये दुकानदार वाला क्या था, मतलब ये सारा चीजें जो है ना हम कल मुकम्मल तफसील के साथ आपके साथ हम वीडियो शेयर करेंगे, और आप सब ने कल की वीडियो का इंतजार करना है। अभी अब घर पहुंचेंगे और इस लखते जिगर को, एक माँ के लखते जिगर को उसकी माँ के हवाले करेंगे, और उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला
हमारे सारे दुख, हमारी सारी परेशानियां जो है ना वो अब खत्म हो गई हैं, हमारी सारी परेशानियां खत्म हो गई हैं। अब इंशाल्लाह हमारे घरों में बहुत ज्यादा खुशियां आएंगी, बहुत ज्यादा खुशियां आएंगी। तो ये सब आप सब बहन भाइयों की दुआओं का नतीजा है। अगर आप सब बहन भाई दुआ ना करते ना तो क्या पता क्या होता। कहते हैं 40 बंदा भी आमीन कह दे तो वो दुआ कबूल हो जाती है। आप तो हमारे लाखों में देखने वाले हैं। आप सब ने जब दुआएं की होंगी तो अल्लाह पाक ने आप सबकी दुआएं सुनी हैं और हमारे दुख को जो है ना वो देखा है। और नंबरदार जो है ना वो आज हमारे दरमियान में बैठा हुआ है। और जो लोग वीडियोस पे वीडियोस बना रहे थे कि नंबरदार जो है वो फौत हो गया है, टिकटॉक के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर कल जो वीडियो हमने बनाई वो फौत हो गया है, नमाज जनाजा पढ़ दिया है, उनको भी थोड़ी सी जो है ना वो ये देखना चाहिए कि यार किसी के लखते जिगर के बारे में ऐसी वीडियोस नहीं बनानी चाहिए। बहुत बड़ा गुनाह है। हम अल्लाह पाक उन लोगों को हिदायत दे और अल्लाह पाक तमाम लोगों के बच्चों को सलामत रखे, तमाम लोगों के बहन बेटियों को सलामत रखे। अल्लाह पाक किसी के बच्चे को इस तरह से ना हो, किसी की माँ का जो है ना वो लखते जिगर कभी उससे जुदा ना हो। हम भी अपने बहन भाइयों के लिए ये दुआ करेंगे, हमेशा करते हैं और इंशाल्लाह ताला आप सबके लिए दुआएं करते रहेंगे। तो अब हम घर पहुंचते हैं और इंशाल्लाह कल हम पूरी तफसील के साथ आपके साथ वीडियो शेयर करेंगे। मैं जितना अल्लाह पाक की जात का शुक्र अदा करूँ कम है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। हम इंशाल्लाह ताला खैरात भी करेंगे, इंशाल्लाह हम कुरान खानी भी करवाएंगे, शुक्राने के नफिल भी अदा करेंगे। इंशाल्लाह ताला हमारा अल्लाह पाक जो है हमारे साथ है। अल्हम्दुलिल्लाह वो किसी बंदे को अकेला नहीं छोड़ता। किसी का दुख देख के वो मालिक जात उसका लख्त जिगर मालिक ने दे दिया है। हाँ जी। तो अभी जब हम घर पहुँचेंगे, जब तेरी माँ तुझे देखेगी ना, उसकी तू जब हालत देखेगा ना, तुझे तूने इतना नहीं सोचा कि यार मेरे माँ बाप का क्या होगा। तूने वही किया जो तेरे दिमाग में आया। तूने ये नहीं सोचा कि तेरे घर में जो है ना, तू पहले भी कई बार घर से नाराज होके गया है, तू मेरे घर में आता था, अभी तू मेरे घर में आ जाता, तुझे इधर क्या आने की जरूरत थी। चलें बहन भाई, अभी हम कल तफसील के साथ वीडियो बनाएंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।